हेलो फ्रेंड्स, ये मारुति सुजुकी का सेलेरियो गाड़ी है। इसके बेरिंग में नॉइज़ था, तो अभी इसका बेरिंग खोलना है। तो चलिए इसका बेरिंग खोलते हैं। इसका ये वाला एक्सल जाम हो गया है, तो इसको हम इस बेरिंग पुलर की मदद से इसको खोल लेंगे। ये नक्कल अभी खोल दिया है। इसके बेरिंग में आवाज़ है, ये देखो। तो इसको अभी प्रेस मशीन पे लेके बेरिंग को प्रेस करवा के लेके आएंगे और वापस से बैठा देंगे।
ये अभी बेरिंग प्रेस करके लेके आए, अभी इसको फिट कर देंगे।